ये दोबारा डॉग्स हमारे इस्तकबाल के लिए खड़े हैं उसी फार्म पे। ये जर्मन शेफर्ड है, ये वही दोबारा। In 500 meters, keep left to continue toward Sharjah Ring Road, Sheikh Mohammed bin Zayed Road. ये शेख ज़ायद रोड पे जा रहे हैं, नेशनल पेड़ से निकले हम। तो ये शेख ज़ायद रोड से जाएंगे फार्म की तरफ। यहाँ से जाके आके हम एमरेट्स रोड पे चढ़ेंगे। एमरेट्स रोड से आके हम अल ज़ुबैर पे जाएंगे। अल ज़ुबैर एरिया में फार्म है। In 200 meters, keep right at the fork. Keep right at the fork. Continue on E88 for 14 kilometers. ये है शारजा का व्यू, शारजा का आउटसाइड एरिया सिटी से बाहर। इस वक्त हम एयरपोर्ट रोड पे हैं, थोड़ा सा आगे एयरपोर्ट आएगा, उसके बाद हम जाएंगे एमरेट्स रोड पे। एमरेट्स रोड से सीधा हम जाएंगे। एमरेट्स रोड पे आता है ज़ुबैर, अल ज़ुबैर एरिया का शारजा। ये एयरपोर्ट है, अभी एयरपोर्ट क्रॉस किया है। ये शारजा का नेशनल पार्क है। नेशनल पार्क बहुत बड़ा है, अभी शुरू हुआ है, काफ़ी आगे तक जाता है। तकरीबन 3 किलोमीटर में है, 2 से 3 किलोमीटर में है नेशनल पार्क। ये एमरेट्स रोड है, इधर ये सच्चा इंडस्ट्री एरिया है। ये एमरेट्स रोड पे हम सीधा जा रहे हैं। एक टनल क्रॉस किया है, अगला टनल आएगा, उससे हमने राइट होना है। आगे ज़ुबैर है, वहाँ पे हम फार्म पे पहुँच जाएंगे। सीधा सीधा, हाँ सीधा वो सामने, ये राइट है, राइट सीधा वो वाले मस्जिद। राइट बोलो, इसलिए इसको ड्राइवर बनाएंगे तो बात इसको समझ आएगी। इसी पे गया था तुम लोग। इस पे सीधा जाना है 4 किलोमीटर, तीन साढ़े। असल जी मैंने 4 साल ना इस पे सब फार्म है। यहाँ से स्टार्ट हो गए हैं। यहाँ पे ये पहले हॉर्स फार्म है, पिछली वीडियो में आपको दिखाया था। शुरू से मैं लाइसेंस इसको देता ना, अब तो आ जाता है, इसको साल हो गया। यहाँ पे सब आगे फार्म है। ये दोबारा डॉग्स हमारे इस्तकबाल के लिए खड़े हैं उसी फार्म पे। ये जर्मन शेफर्ड है, ये वही दोबारा दुबई का, तो आपको बाहर का एरिया दिखाएंगे। ज़ुबैर है ये, यहाँ पे सारा खजूर का फार्म है। वो भी सामने नज़र आ रहा होगा, ये सामने
बहुत बड़े फार्म है। अभी यहाँ से हम वो मकीना बोलते हैं मशीन, इनको बेटर वो लेने आए हैं। यहाँ पे घास काश की हुई है। एक बार फिर आपको दुबई का विलेज दिखाने के लिए आए हैं। अब नीचे ये सारी नीचे फार्म है, आपको नज़र आएगा ये ग्रीन कलर का, ये टनल फार्मिंग हुई है। यहाँ पे सब्ज़ी वगैरह लगी हुई है, यहाँ पे सारी सब्जियात वगैरह और काफ़ी कुछ यहाँ पे काश्त हुआ हुआ है। ये सारा ये टनल फार्म है। यहाँ पे भी है, यहाँ हम आए, यहाँ पे भी सब्ज़ी काश्त की हुई है ना, थोड़ी क्यारियाँ बना के। ये लहसुन लगा हुआ है, लहसुन है, ये प्याज है, प्याज हमें लगता है। आगे वहाँ पे बर्ड्स वगैरह हैं उस साइड पे। यहाँ पे मशीन है। ये एयरपोर्ट है शारजा का, छोटा सा एयरपोर्ट है लेकिन फ़्लाइटें फिर भी बहुत आती हैं।